Hello friends, today is a special session, a very special session. I'll just wait for you all to join in. Today is a very special session, dear friends. Something which I was planning for quite some time. It's a great day, and we are going to remember a great hero of modern India, great hero from my regiment. We'll just wait for everyone to join in. Then we'll start the session. Jai Hind, Jai Hind. I see a lot of Josh, itne Jai Hind milte hain ki anyone can be charged. Jai Hind, Jai Hind. I see a lot of familiar faces, lot of familiar faces. This is a team of its own. I have my own team now. Great. Jai Hind, Jai Hind. Good to see you all. Good to see you all. Every session is interesting. Yes, so will this be. This is very special. Yeah, we'll get some people live. Wait a minute. Yeah, now Piush has joined. OLQ was fabulous. More are coming now. More are coming. Ronak, yes, met you today. Very good. So the moment we touch 100, we'll start. And the trophy behind is Brigade of the Guards. There's a trophy of the Indian Army. And there's a trophy of my talk in NDA. There's another trophy. There's so many of them. You'll have to come here to see. Yeah, 92. The moment we touch 100, we will start. Yeah, Captain Sunaina Singh, we are going to have her on the show one of these days. Maybe today also, let's see. Role model for a lot of people in the country. Good evening, Jai Hind. Jai Hind, good evening. Jai Hind, Jai Hind, Jai Hind, guys. Is Jai Hind mein wo baat hai jo kisi cheez mein nahi. Thank you, Sanju. You make my day. Okay, friends. Lend me your ears. Today is a special day. Today is a day where this session is to celebrate life and times and sacrifice of a great hero of modern India. We will discuss life and sacrifice and the passion of one of the commanding officers from my regiment, Brigade of the Guards. That is why I have come in the Guards color today. And the trophy you see behind, the Garuda you see, is symbol of the Brigade of the Guards. So without wasting any time, we will discuss about Colonel Ashutosh Sharma, Sena Medal and Bar. One of the rare officers who has three Sena Medals. Three Sena medals in a very short time, and one of the rare events in Indian Army where a commanding officer, a CO, sacrifices his life in line of duty. Very rare for a commanding officer, somebody who's commanding almost 1,000 people, and he sacrifices his life for the nation. So much of daredevilry, leading from the front. This is actually leading from the front. This is truly leadership of the highest order. And Indian Army is known for officers' leadership. Indian Army is renowned world over for officers leading from the front. And how can a CO be behind? So Colonel Ashutosh Sharma,
I will get his family very soon to talk to you, but I must tell you about him. He was born on 3rd July 1975 in Bulandshahr in UP. From a very simple, humble family, this boy decided to join the army and got commissioned into Brigade of the Guards in 19 Guards, which is a Rakhian support battalion, a specialized mechanized infantry battalion. Does exceedingly well in his career, does staff college, and after staff college gets posted as a general staff officer, grade 1 in a corps headquarter, where I met him, where I interacted with him very often, and where he gave me the news, ki sir, he is going to 21RR. This is sometimes in 2014-15, where we got associated, and then of course I saw his progress. I used to speak to him very often, and then heard of a very, very sad event on 2nd May 2020, when he was killed in action. Aur wo ek veer gati ko prapt hua, he achieved martyrdom in line of duty in an operation in Handwara area of North Kashmir as a commanding officer of 21RR, one of the finest units of Indian Army, a unit which is totally officered and staffed by my regiment, that is Brigade of the Guards, the one of the rare all India all class regiment established just after independence by our first commander in chief, General and Field Marshal Karyappa. So Ashutosh was also in the UN peacekeeping mission. He was in Ethiopia as a UN peacekeeper, where he performed exceedingly well in Ethiopia as a UN peacekeeper. Then of course he cleared his staff college and went on to go to 21RR as a company commander, then as a 2IC, then came back just for 1 year, and then went back, volunteered to go back as the commanding officer of 21RR. And this unit, gentlemen, this is the second commanding officer they have lost. In early 90s, they lost Colonel Chauhan, another dynamic person, exactly like Ashutosh. So it was his passion and his willingness, and he was immensely loved. In the last 2-3 days on Twitter, on Facebook, I'm seeing posts and pictures of his shared by Kashmiri people. People who belong to North Kashmir, who have seen him, usko aaj bhi Kashmir ke log yaad karte hain. Aur uske bachchon ke saath photo, logon ke saath photo, aur wo dil se bahut acche insaan the, ek sachche sainik the, ek sachcha sainik. Usko log bahut pyar karte the, Kashmiri log. Kyunki wo usi unit mein pehle bhi he was there. Usko logon ke saath bahut lagav tha, bachchon ke saath bahut lagav tha. Abhi wahan pe ek army school Ashutosh ke naam pe inaugurate hua hai. Uske naam pe. So his legacy will live forever. Ek aisa soldier officer, pure daredevil. Otherwise CO ko koi risk lene ki zarurat nahi thi. To aaj hum baat karenge, and we will get his brother Piush and other friends also. We will talk about his life and his time. Hi Piush. Jai Hind. Good evening Jain sir. Kaise ho? How are you sir? Very बस good. All great sir. आपको देख के आपकी पॉजिटिविटी और एनर्जी लेके कौन ग्रेट नहीं हो सकता, कौन अच्छा फील नहीं कर सकता सर. यू आर एन इंस्पिरेशन सर. थैंक यू बट यू इंस्पायर योर फैमिली एंड दिस. जिस तरीके से आपने यू टुक सच अ प्री मेच्योर वे टू गो, ब्राइट कैरियर अहेड ऑफ हिम, ब्राइट कैरियर. यू वुड हैव सर्टेनली गॉन ऑन टू बी अ जनरल इन द आर्मी एंड ही सैक्रिफाइज हिज लाइफ. और जिस तरीके से आपकी फैमिली ने, आपने, मिसेस आशुतोष ने, पेरेंट्स ने, मैं सब देखा, टीवी के ऊपर देखा और उसके बाद भी देखा. यू ऑल आर वेरी वेरी ग्रेट फैमिली. द होल कंट्री नीड्स टू सल्यूट यू ऑल. रियली थैंक यू सो मच सर. थैंक यू सो मच. इट वॉज आशुस डिसीजन, एज यू जस्ट सेड, ही वॉलंटियर्ड ट्वाइस फॉर RR, एंड इट वॉज आशुस डिसीजन. इट वॉज हिज पैशन फॉर द यूनिफॉर्म, सो वी हैव टू रिस्पेक्ट हिज डिसीजन सर. नो रियली, एंड व्हाट अ वे, कमांडिंग ऑफिसर. मैंने अपनी अपनी लाइफ में मेरे ख्याल 4 या 5 देखे हैं मेरे पूरे करियर में. पूरे हो सकता है, पूरी हमारे इतिहास में, 70 साल के इतिहास में शायद एक दर्जन हो. कमांडिंग ऑफिसर सैक्रिफाइसिंग हिज लाइफ इन लाइन ऑफ ड्यूटी इज वेरी वेरी रेयर. तो आशुतोष के बारे में बताओ, उसके बचपन के बारे में आपकी यादें उनको शेयर करो आज
इन यंग ऑडियंस के साथ ऑल अक्रॉस द कंट्री? हमारा बचपन सर बहुत अच्छा गुजरा. वी हैव वंडरफुल पेरेंट्स एंड बहुत अच्छी अपब्रिंगिंग रही. माई फादर विद अ क्लास वन ऑफिसर इन सॉइल कंजर्वेशन डिपार्टमेंट, मदर ए वेरी लर्नर्ड लेडी, शी इज अगेन फ्रॉम आर्मी बैकग्राउंड. तो बहुत अच्छे हमारा नर्चरिंग हुई. वी गॉट वेरी गुड एजुकेशन सर. बट कमिंग टूवर्ड्स द 9th-10th स्टैंडर्ड वी हैड सम इश्यूज इन द जॉब ऑफ माई फादर. So they are the actually real struggle and the tough time started actually. Mm-hmm. And that tough time shaped both of us and rather the entire family. That shook that the time when the entire family shake ho gayi thi, sir. And then that was the time jahan hamara actual ek, nikalna shuru hua, ek upbringing ya ek wo tayariyan shuru hui, sir. Very true. All middle class families. इसीलिए मैं कहता हूँ ना, पेट में आग और सीने में जलन जो है ना, ये तभी होती है जब थोड़ा तपना पड़ता है, थोड़ा स्ट्रगल देखनी पड़ती है, थोड़ी सी कमी देखनी पड़ती है कहीं ना कहीं. और इसीलिए मैं देख रहा हूँ जो बच्चे कारगिल की लड़ाई में, काउंटर इंसर्जेंसी में, काउंटर टेररिस्ट ऑपरेशन में, यंग ऑफिसर, यंग जवान वगैरह जो लाइफ सेक्रीफाइस करते हैं, जनरली पीयूष मैंने देखा वो हमारे ऐसे घरों से. एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली सर, एग्जैक्टली. तो बचपन में आशु स्टार्टिंग में बहुत डरपोक था. हमारा तीन सिबलिंग्स में सबसे छोटा था, मेरी बड़ी सिस्टर है, फिर मैं हूँ, फिर आशु है. बहुत डरपोक था, हम उसको बहुत परेशान भी करते थे, डराते रहते थे, और वो मम्मी से चिपक के सोता था डर के मारे. बट बहुत ही रिजिड इन नेचर. रिजिड मींस कि उसके डिसीजंस बहुत स्ट्रांग होते थे. रिजिड इन द सेंस डिटरमिनेशन थी. एग्जैक्टली, एग्जैक्टली. सो He had a reason कि आज उसने अगर ये decision लिया है तो क्यों लिया है. And leadership qualities शुरू से थी उसमें सर. हमेशा sports में बहुत actively participate करना, hockey team में रहना, NCC में थे हम दोनों भाई 5 साल. हम दोनों, मैंने भी 5 साल army की uniform पहनी है NCC में. हमने UP represent किया है. मैं senior under officer होता था, आशु मेरा junior under officer होता था. तो 5 साल आशु ने 5 साल आशु ने मुझे सैल्यूट मारा है. और तो हमने बहुत सारे, कितना गैप आप दोनों में? 1 साल 5.5 महीने. ओह, देन तो यू आर हार्डली सीनियर एंड जूनियर, यू आर मोर ऑफ फ्रेंड्स. एग्जैक्टली सर, भगवान ने भाई बना के भेजा था, बट वी वर मोर देन अ फ्रेंड सर. सो हर टाइम हर जगह साथ में रहना, और एनसीसी में भी साथ में रहना. वी रिप्रेजेंटेड यूपी इन एनसीसी. We have done so many camps, army attachment camp, firing camp competitions, All India trekking expedition. So, वहां से actually हमारे अंदर एक army में जाने का वो हुआ. Though we all both appeared for सैनिक school also, लखनऊ सैनिक school. तो मैंने लखनऊ सैनिक school clear किया. मेरी All India ranking 7th थी उसमें. Somehow I dropped the decision because of my father said. So I dropped the decision of going to Sainik School. Otherwise, सब कुछ सारा preparation हो गई थी, uniform बन गई थी, सब कुछ था. Okay. So हाँ, so शुरू से ही हमें army में जाने का शौक था. हमारी family में काफी culture है. So that was our single passion we had. और हर बदमाशी से लेके सब कुछ साथ में करना, and साथ में exam की तैयारी करना, साथ में gym जाना. तो हम लोग सब हमेशा साथ ही में ही करते थे. हमें कल भी मैं आशु के एक बड़ी से बात कर रहा था, तो वो कह रहा था हम साहब आपको यूनिट में लव कुश कहते थे. हमने आपका कोड नाम नेम निकाल दिया था. और जब साहब को पता लग जाता था कि आप आने वाले हो, तो साहब के चेहरे की खुशी अलग होती थी साहब. आई कैन रिलेट इट टू भाई. यूनिट में आए एक अलग ही फीलिंग थी. एग्जैक्टली, एग्जैक्टली. सो being the elder one in the family, the father ka problem aaya hai, so immediately after graduation I had to move for the job. So I started job very early at just the age of 20. And okay. Sir, so I had to drop my passion to go in the army, but I continued, Ashu continued with the passion. Aur maine pura ensure kiya ki wo kisi bhi halat mein isko give up na kare. And
बहुत पैशनेट था यूनिफॉर्म के लिए. 99 में जब करगिल की लड़ाई चल रही थी उस टाइम वो लगातार एसएसबी से रिजेक्ट हो रहा था सर. ओके ओके आशु 13th अटेम्प्ट में एसएसबी क्लियर हुआ आशु से. माय गॉड, लिसन टू दिस. और आप लोग ना मेरे पास इतने मैसेज, सैकड़ों मैसेज भेजते हैं, सर मैं एसएसबी से दो बार रह गया, हम टीम और 13. एग्जैक्टली. सो विच ईयर इट इज जॉइन एंड व्हाट वाज एज दैट टाइम? 1st September 2001 ही पासड आउट सर. ओके. एसएस 72 बैच फ्रॉम ओटीए. अगेन अनदर हीरो फ्रॉम ओटीए. उस दिन हम बात कर रहे थे मेजर आचार्य की, महावीर चक्र हेयर, 3 सेना मेडल्स, कमांडिंग ऑफिसर, अगेन फ्रॉम शॉर्ट सर्विस कमीशन एंड 13th अटेम्प्ट. बाय, हैट्स ऑफ. आई कुड नेवर सी माइन वाज गेटिंग रिजेक्टेड बिकॉज़ मैंने जब भी देखा जॉइन वन ऑफ द 19 गार्ड्स इज अ रिकियन सपोर्ट बटालियन. True, you know, sir. True. और गार्ड्स में जो ऑफिसर कैडेट्स आते हैं जनरली दे आर यू नो हाई मेरिट एंड वन ऑफ द बेस्ट रेजिमेंट. एग्जैक्टली एग्जैक्टली. सो पहले दो अटेम्प्ट में देने के बाद तो वो न्यूज़पेपर उस टाइम पे सारा एम्प्लॉयमेंट न्यूज में रिजल्ट आता था. आईटी का जमाना नहीं था, नेट पे नहीं आता था. तो एक या दो बार तो वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज लेने गया, उसमें अपना रिजल्ट देखा उसने, हाँ मैं आ गया, आके घर पे बताया. उसके बाद वो एम्प्लॉयमेंट न्यूज लेने ही नहीं जाता था और या तो फ्रेंड्स फोन करके बताते थे कि आशु तेरा सिलेक्शन हो गया है, तो कहता था कुछ नया हो तो और बता, या फिर डायरेक्ट यूपीएससी से ही कॉल आती थी कि आपका. हाँ, तो ही वॉज सो कॉन्फिडेंट ऑफ हिज हार्डवर्क, उसको पता था कि मैं सेलेक्ट हो जाऊंगा सर. फर्स्ट अटेम्प्ट से लेके 13th अटेम्प्ट तक नॉन स्टॉप वो हर अटेम्प्ट क्लियर करता रहा. एंड एवरी टाइम बिकॉज ऑफ वन और द अदर रीजन, कभी बैच वॉश आउट हो गया, कभी कुछ हो गया, वो रिजेक्शन मिलता रहा. तो भैया ना देखो, आप एक तो हिम्मत नहीं छोड़नी. अगर आपने फैसला किया है आपको कोई रोक नहीं सकता है. मेजर आचार्य भी लास्ट चांस में एंड आशुतोष ऑल्सो ऑलमोस्ट इन द लास्ट चांस. तो दैट वाज द लास्ट चांस ओनली सर. देखो लास्ट चांस, दैट मीन्स दिस मच ऑफ डिटर्मिनेशन, दिस मच ऑफ पैशन कि जाना ही जाना है, कि आप कैसे रोक सकोगे. उससे हम लोग पूछते थे जब टूवर्ड्स था कि बस अब एक अटेम्प्ट रह गया, दो अटेम्प्ट रह गया, तो हम पूछते थे आशु अगर नहीं हुआ तो क्या करोगे, तो उसका मुस्कुराते हुए एक ही जवाब होता था, भैया जवानों की भर्ती रैली में जाऊंगा, जवान बनूंगा और वहां से ऑफिसर बन जाऊंगा. ग्रेजुएशन के बाद और सर उसने कोई भी किसी कॉम्पिटिशन का या किसी और फोर्स का भी एग्जाम का फॉर्म तक नहीं भरा. वी हैड सो मेनी ऑप्शन. हमारे यहाँ कोस्ट गार्ड्स में भी हैं, मेरे मामा जी डायरेक्टर जनरल कोस्ट गार्ड से रिटायर हुए हैं. सो वी हैड सो मेनी अदर ऑप्शंस, बट उसका सिर्फ आर्मी में ही जाना है और वही तैयारी, उसी का फॉर्म भरना और उसी के लिए. 99 में जब कारगिल वॉर चल रहा था उसके दो तीन अटेम्प्ट बचे थे, मंदिर में बैठ के एक एक घंटे रोता था वो. क्यों रोता था? कि मुझे आज करगिल में होना चाहिए था और आज मेरा सिलेक्शन नहीं हुआ. आई वुड हैव बीन इन करगिल एट दिस पॉइंट. बट सी दैट पैशन वाज देयर. तभी तो कश्मीर में जाके, कर्म भूमि है हमारी कश्मीर, जहां पर हम इतने सालों से एक दुश्मन के साथ युद्ध लड़ रहे हैं और कितने नौजवान लोगों ने लाइन ऑफ कंट्रोल पे या कारगिल में 1947-48 से, फिर 65 में, फिर 71 में, और फिर इंसर्जेंसी शुरू होगी 89-90 में, और उसके बाद कारगिल 99 में, कितने ही लोगों ने अपनी जान देश के नाम न्यौछावर की है वहां पे. तो कर्म भूमि है, अगर वहां लेके जाना है तो आपको कहीं ना कहीं किसी ना किसी जरिए से आप पहुंच जाओगे वहां. एंड ही ब्रोक सो मेनी मिथ्स सर. एक्चुअली आपने जैसे बोला, एक शॉर्ट सर्विस ऑफिसर इस एज में, एक शॉर्ट सर्विस ऑफिसर का सिलेक्शन, उसके लिए तो परमानेंट कमीशन ही पाना एक बहुत बड़ी बात थी. आई एग्री विद यू. सो एंड बट उसने बाकी चीजों को इतना शॉर्ट कर दिया अपने आर्मी कैरियर में विद इन 20 years ऑफ हिज सर्विस इन द आर्मी, कि उसने बहुत लोगों को पीछे छोड़ दिया. एग्जैक्टली. ये ना मैं पीयूष रोज बताता हूं इनको. मैं खुद ग्रेजुएशन करके पहले मैं ओटीएस में गया. 1983 आई ज्वाइंड ऑफिसर्स ट्रेनिंग स्कूल इन 38 एसएस एंड देन आफ्टर 3 मंथ्स लेफ्ट एंड ज्वाइंड आईएमए.
एंड देन पास आउट फ्रॉम IMA यू नो. बट जब तक हम कमीशन हुए हम वी हैड कॉट अप विद आवर एनडीए बैचमेट्स जो हमारी क्लास के ब्राइट स्टार्स थे जो एनडीए में पहले पहुंच गए एंड देन डिड फार बेटर देन सो मेनी ऑफ देम बिकॉज ऑफ दिस सिंगल माइंडेड पैशन कि भाई कुछ करना है. दिस वॉज द क्वेश्चन मैं आपसे पूछने वाला था बिकॉज आपने पहले भी बताया कि आप OTS से IMA गए. सो आई हैड प्लान कि आई विल आस्क दिस क्वेश्चन फ्रॉम यू. यू हैव आंसर्ड. एक्चुअली सर नॉर्मली लोग यही सोचते हैं OTA में है तो ठीक है चार पांच साल जॉब करेगा छोड़ देगा कहीं प्राइवेट सेक्टर में ज्वाइन करेगा. ही ब्रोक सो मेनी मिथ्स. ये दिस इज अ ग्रेट इंस्पिरेशन जिनका OTA में भी सिलेक्शन हो रहा है जो OTA में है. हाँ बिल्कुल. मैंने देखा बहुत आउटस्टैंडिंग ऑफिसर्स निकल के आते हैं OTA से जबकि सब 9 महीने की ट्रेनिंग है. बिल्कुल बिल्कुल. एंड दूसरा मोस्ट ऑफ द कोर्सेज ही इज आई ग्रेडिंग. नहीं दैट नेचुरली मैं देखा ना उसकी प्रोफाइल. आई मेट हिम इन भोपाल एंड जैसे यूनिफॉर्म देखी दूर से यू नो वी हग्ड ईच अदर तब तक मैं उसको जानता नहीं था. देन ऑफ कोर्स आई मेट हिम मेट पल्लवी आल्सो माय वाइफ आल्सो मेट एन एनी ओकेजन कहीं मिलते थे. वो दूसरी ब्रांच में था मैं ब्रिगेडियर था बट ऑटोमेटिकली था सर हाउ आर यू सर मेरे ऑफिस आ जाना ये. और उसी ने मुझे न्यूज दी जब ये 21 RR में जा रहा था और मैंने इसको बिठा के बात भी बताई क्योंकि मैं RR का मेरे पास काफी एक्सपीरियंस था तब कि कैसे काम करना है क्या करना है. चलो दैट इज वन साइड. पीयूष टेल अस अबाउट हिज मैरिज एंड यू नो हिज अर्ली पार्ट ऑफ हिज मिलिट्री लाइफ एंड एट होम. जिस पैशन से सर उसने मिलिट्री ज्वाइन की थी टिल द लास्ट ब्रेथ वही पैशन उसका कंटिन्यू रहा. कहीं भी वो रहा चाहे एकेडमी में रहा OTA का चेन्नई का वेदर इतना गंदा है बट वो हमेशा हंसता रहता था मुस्कुराता रहता था. उसके लेटर्स आते थे तो वो यही कहता था कि बहुत अच्छा लग रहा है मुझे. एंड शी मैरिड टू पल्लवी. पल्लवी ऑल्सो इज एन आउटस्टैंडिंग लेडी. क्वालिफाइड माउंटेनियर है वो. अगेन NCC कैडेट. या एंड शी हैज सो मेनी कोर्सेज और बहुत सारे हाइकिंग कॉम्पिटिशन्स और उसको जीता हुआ है. एंड शी ऑल्सो वॉन्टेड टू गो इन आर्मी एक्चुअली. ओके. जो पल्लवी की दे आर ट्विंस तो जो पल्लवी की दूसरी सिस्टर है शिवा दिन आर्मी. या और मेरे ही कजन के साथ पोस्टेड थी वो शिवा दिन टू ASC. ओके. हाँ बोथ ऑफ देम वेर पोस्टेड इन श्रीगंगानगर. ओके. सो सर सो पल्लवी एंड वेरी मेंटली टफ फिजिकली टफ एंड पूरे हमारे घर को संभालने से लेके बहुत उसका योगदान है सर. एंड एवरीबडी हैज नाउ सीन हिम ऑन द मीडिया ऑल्सो द वे शी हैज कैरिड एवरीथिंग. आई सॉ द एंटायर थिंग बिकॉज ऑफ कोविड आई कुडंट गो कम देयर बट यू नो बिकॉज सो मच ऑफ रेस्ट्रिक्शन दैट वॉज पीक ऑफ कोविड यू नो इन मे सेकेंड मे 2020 बट वी सॉ द एंटायर थिंग लाइव लाइव ऑन टीवी. The dignity, her dignity, you all, it was visible. कि भाई, you know, एक बच्चा गया family से. That doesn't mean कि in public I could see the you know emotions apart. The strength जो उन्होंने दिखाई आप लोगों ने really काबिले तारीफ. तो पूरे घर को संभालना मदर को संभालना फैमिली को संभालना एंड आई स्टिल रिमेंबर आशु जब पहली बार जा रहा था आपने बिल्कुल सही कहा भोपाल में था देन द एंटायर फैमिली दे ऑल केम टू जयपुर फिर यहां से ही आशु टुक दी फ्लाइट फॉर श्रीनगर. सो मैं कार में आशु को छोड़ने जा रहा था तो मैं पल्लवी और आशु ही थे तो आई स्टिल रिमेम्बर दी वर्ड्स ऑफ पल्लवी. ऑलमोस्ट 5-5.5 years 6 years पुरानी बात हो गई. अब कहती आशु ढूंढ ढूंढ के एक एक को मारना. दैट वॉज द काइंड ऑफ दिस थिंग सर. आर्मी में एक सैनिक को तो ट्रेनिंग दी जाती टेन्योर कर चुका था. ये लोगों को पता नहीं है कि आशु ने जो एक 2 साल का टेन्योर होता है RR में अपनी लाइफ में दोबारा कोई मैंने अफसर बहुत कम जागते देखे हैं. ऐसे CO चले आते हैं कई सालों के बाद बट इतना शॉर्ट उसने बिकॉज ही वॉज ऑलरेडी वेरी सीनियर. ही वॉज ऑलरेडी लेफ्टिनेंट कर्नल व्हेन ही वेंट यू नो स्टाफ करके भोपाल से एंड ही हैड डन हिज टेन्योर. ही नीड नॉट हैव गॉन बैक यू नो. ही कुड हैव इजीली कमांडेड 19 गार्ड्स और एनी अदर गार्ड्स इन इट mechanized infantry or recon support but he volunteered to go back there and sir jo pehla bhi tenure tha wo bhi volunteer karke gaya tha wo.
करेक्ट, आपको तो पता है वो किस अपॉइंटमेंट में था, कहाँ था, क्या कर रहा था, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, एंड जो उसका कोर्स प्रोफाइल है सब कुछ है. सो ही वॉलंटियर्ड फॉर दैट, थ्राइस ही रिक्वेस्टेड फॉर दी 21, बट उसको बार बार वो किया, देन ही परस्यूड देम कि नहीं आई वॉन्ट टू गो. सो पहला भी प्रमोशन उसका जो टेन्योर था वो भी वॉलंटियर किया था उसने, वॉलंटियर. नहीं, ये भी मैं बता दूं सबको कि आरआर में 63 यूनिट्स हैं, लेकिन 21 आरआर इंडियन आर्मी की सबसे बेहतरीन यूनिट है. बेहतरीन क्यों मैं बोल रहा हूं बेहतरीन, बिकॉज जितने अवार्ड्स इस यूनिट ने लिए हैं जब से यूनिट रेज हुई है कश्मीर इंसर्जेंसी के लिए, नॉर्थ कश्मीर में है, हॉट बेड ऑफ मिलिटेंसी, इसने वो टेन्योर देखे हैं मैं बता नहीं सकता. तो मैक्सिमम अवार्ड्स, मैक्सिमम चीफ साइटेशन लेने वाली ये यूनिट है 21 राष्ट्रीय राइफल्स, जो कि ब्रिगेड ऑफ द गार्ड्स की यूनिट है. एंड आई हैव सीन वी जो हमारी यूनिट में जो सिलेक्शन होता है सीओ का 21 आरआर के लिए, वी पिक अप द बेस्ट आउट ऑफ द ऑफिसर्स अवेलेबल, यू नो आई नो सो मेनी ऑफ देम. मैं तो पिछले 12-15-14 सीओ को पर्सनली जानता हूं, और अभी भी जो आशुतोष के यू नो सेक्रीफाइस के बाद दोबारा से सीओ हैज गॉन बैक जो पहले सीओ थे. एग्जैक्टली, यू नो ही वाज स्लेटेड टू गो आफ्टर हिज कोर्स ऑन अ वेरी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट, कर्नल्स की अपॉइंटमेंट, एंड ही डिसाइडेड, ही सेड कि सर मैं जाऊंगा वापस. 5 यूनिट साइटेशन टू 21 आरआर सर, एंड आई स्टिल रिमेम्बर 27 फेब 2020 को जब उसको दूसरा सेना मेडल मिला तो उसी साल यूनिट साइटेशन भी मिला. Yes. So under his command, he got the second Sena medal at the same time unit citation. And they call themselves triple centurions. Triple centurions. More than 300 militants, sir. The only unit. इसके मुकाबले was very passionate. एक ही unit है इसके मुकाबले की, वो मेरी unit है जैसे मैंने नौकरी की 36 आ रहा. दलवार भाई. No, really. This, I always to say when that time, कि ये है दो unit, 21 and 36. Though there are all units, ये मैं ये नहीं कहूँगा कि कोई कम है, बट बिल्कुल 21 तो कोई डाउट ही नहीं है. सो टेल अस अबाउट व्हेन यू केम टू नो ऑन 2nd मई, हाउ आर यू इन्फॉर्म्ड, फिर कैसे, जस्ट शेयर विद अस योर मेमोरी. सर क्या है कि दिस हैपेंड बाय चांस, मैं ट्विटर पे कश्मीर और हंडवारा या नॉर्थ के सारे जर्नलिस्ट और उनको फॉलो करता था, क्योंकि मुझे पता था वो हर सेकेंड डे कुछ ना कुछ एक्शन में होता था. एंड ही यूज टू स्पीक वेरी लेस अबाउट एनीथिंग, कि मतलब क्या कर रहा है क्या नहीं कर रहा है, जस्ट एक कभी एक मैसेज ड्रॉप कर दिया आउट या गोई, मतलब हमें पता लग जाए जैसे कि ही हैज गॉन फॉर द ऑपरेशन. तो मैंने ट्विटर पे फॉलो किया हुआ था वहां के आसपास के जर्नलिस्ट को और उसको, सो आई गॉट दिस थिंग कि फायर फाइट इन हंडवारा. तो एक बस एक वो आया मेरे पास. तो नॉर्मली हम कभी भी आशु को फोन नहीं करते थे जब हमें पता होता था वो ऑपरेशन में है, और इस ऑपरेशन में वो 3-4 रातों से ही बाहर था. एंड फर्स्ट को मॉर्निंग को उससे बात हुई थी हमारी, फर्स्ट को उनका रेजिंग डे होता है, 26 रेजिंग डे था 21 आरआर का. सो उसका करीब 11:30-11 बजे हमारे पास फोन आया, एंड उसने बोला कि भैया मैं अभी सुबह ही आया हूँ ऑपरेशन से, और सीओ ब्रीफिंग के बाद मैं सीधा नहा धो के और बस अभी हवन किया है यूनिट में, क्योंकि आज रेजिंग डे है, बाकी बड़ा खाना या कोई भी और कुछ नहीं करेंगे बिकॉज ऑफ कोविड प्रोटोकॉल्स एंड एवरीथिंग. सो और उसने फिर कुछ फोटोग्राफ्स भेजे जो वो हवन करते हुए यूनिफॉर्म में करता है. तो आई रोट ओनली वन लाइन कि डूइंग पूजा इन यूनिफॉर्म अ ड्रीम कम ट्रू. सो दैट इज व्हाट आई रोट, बिकॉज वो मेरी ड्रीम और उसकी ड्रीम दोनों की ड्रीम थी, एंड आई यूज टू लिव माई फौजी लाइफ इन हिम ओनली सर. दो मई को सर मैंने अपने बूट्स हैंग कर दिए. अब छोटा भाई छोटा बेटा मेरा जिस दिन यूनिफॉर्म पहनेगा उस दिन मेरे स्टार दोबारा से लगेंगे सर. बिल्कुल बिल्कुल, एंड ही विल जॉइन ब्रिगेड ऑफ द गार्ड से, मैं आपको प्रॉमिस कर चुका हूँ, है ना. आई विल मेंटोर हिम, यू नो. थैंक यू सो मच, थैंक यू सो मच. आई विल मेंटोर हिम, कोच हिम, एंड थैंक यू सो मच सर. गेट हिम बैक टू 19 गार्ड्स, एंड इफ ऑल गोज वेल टू 21 आवर आल्सो, देखते हैं. Sure, sir. आपका चैनल पूरे टाइम देखता है वो, एंड इमीडिएटली ही विल सेंड मी दी व्हाट्सएप कि पापा सर का ये वाला अभी आया है. अभी जस्ट आपने थोड़ी देर पहले ही अभी 3 डॉन्ट्स जो आपने पोस्ट किए सेंड मी ऑन व्हाट्सएप,
मैं वॉक कर रहा था. हाँ हाँ तो बिल्कुल क्लोजली फॉलो करता है एंड इट्स हेल्पिंग हिम लॉट एक्चुअली. एंड इवन उसको क्या आफ्टर 27 इयर्स ऑफ मी इन द कॉर्पोरेट वर्ल्ड मुझे लगता है कि आई हैव टू लर्न सो मच फ्रॉम योर चैनल सर. Because it is not about the military leadership. The leadership is everywhere, sir. Absolutely. And Piyush, mere ko ek retired officer ne, maine jab usko bheja, he wrote to me, sir. Sent me back mere videos dekhe, kehta hai kaash ko ye mujhe 20 saal pehle exactly, exactly. I think exactly. I would have been a better leader. Aap mujhe pehle milte ya mujhe sikhate, main achha CO banta, achha brigadier banta. Kyunki aapne jo mujhe empathy aur in cheezon ke bare mein bataya, ye mujhe kisi ne bataya nahi. एक्चुअली सर टू बी ऑनेस्ट मैंने भी डिफेंस की बहुत तैयारी की है बहुत सालों सैनिक स्कूल से लेके अभी तक. तो जो आपको OLQs पे वीडियोस हैं आपने 3 मिनट में अभी बता दिया डोंट्स का, इससे और रेडी रेकनर क्या हो सकता है. सो 2nd of May सर दैट अराउंड 8 PM लॉकडाउन चल ही रहा था तो आई गॉट दिस नोटिफिकेशन ऑन ट्विटर की सम फायर फाइट हैज टेकन प्लेस. सो मैंने पल्लवी को फोन किया. तो पल्लवी ने कहा भैया जी आपको तो पता ही है कई दिन से ऑपरेशन चल रहा है. आशु ने बताया कि रात को फायर फाइट हुई थी, एक मिलिटेंट हमने घायल कर दिया है बट वो कहीं भाग गया है. तो अभी हम जंगल में हमारा चलेगा 2-3 दिन सर्च चलेगी तो आई विल बी आउट फॉर मोर 2-3 डेज. 3-4 दिन से पहले से ही वो बाहर ही था. सो उसने कहा भैया जी आपको पता ही है ऑपरेशन वो चल रहा है उसी में होगा एंड नथिंग. देन आई गॉट अ कॉल फ्रॉम वन ऑफ हिज बैचमेट एंड वो बाई चांस वो उसी के पास के आर आर में भी जब आशुटोश था तो उस टाइम पे वो भी वहीं पोस्टेड था. ही इज अवर फैमिली फ्रेंड क्योंकि वो सिलेक्शन से पहले से ही हमारे साथ में है. तो उसका एक जस्ट आउट ऑफ द वे एक फोन आया और भैया कैसे हैं आप और कोविड का क्या चल रहा है. देन आई गॉट अ शॉक ऑफ माई लाइफ. मैंने कहा ये इसका इस टाइम पे फोन क्यों आया है. आफ्टर हैविंग डिनर में वॉक कर रहा था तो मैंने वाइफ से पूछा, मैंने कहा इस टाइम इसने क्यों फोन किया है. Then news started pouring in, कुछ हुआ. देन मैंने यूट्यूब पे गूगल पे सर्च किया तो हिंदू का एक वो था कि CO-21 goes missing along with 4 other this thing. Then I called him back. मैंने कहा यार हुआ क्या, तू मुझे साफ साफ बता. Then he said कि भैया आपको तो पता है मैं वहां पोस्टेड था और वहां के जर्नलिस्ट और लोग सब मुझे जानते हैं. सो देर इज सम इंफॉर्मेशन की ऑपरेशन चल रहा है, दैट इज ऑल आई है. देन आई ऑल्सो कॉल्ड अप पल्लवी. पल्लवी वॉज इन टच विद द एडजुटेंट टू आई सी एवरीबडी. तो दे ऑल्सो सेट की सर ऑपरेशन चल रहा है और दैट इज इट. तो पूरी रात सर वी वर ऑन ट्विटर बिकॉज कहीं और किसी मीडिया पे कोई न्यूज नहीं थी. नहीं बट होल नाइट ये रात याद है, मुझे भी ये रात अच्छे से याद है. जब अराउंड 10:30 मुझे भी ये व्हाट्सएप मैसेज आया हमारे गार्ड्स चैनल से. इनफैक्ट कर्नल रेजिमेंट जनरल घुमन बड़ा मॉनिटर कर रहे थे. एग्जैक्टली घुमन साहब पूरी चीज है ना, पूरी चीजें याद आ रही है. बड़ा मॉनिटर कर रहे थे और उनके जो कर्नल एमएस थे ब्रिग एमएस एंड कर्नल एमएस. आई गॉट अ मैसेज कि फायर फाइट CO-21 RR इज इंजर्ड एंड नथिंग मोर. एंड तब ना मैं बता रहा हूं जब ये आई ना ये मुझे गट फीलिंग हो गई थी क्योंकि फिर एक सन्नाटा जब छाता है ना जब एक खबर आती है और फिर कुछ नहीं आता है वो उससे ना हम लोगों ने इतना देख लिया ये सब अपनी जिंदगी में कि ये ना अनुभूति होनी शुरू हो जाती है कि बस अभी ना कुछ ठीक नहीं है. एंड मुझे याद है हमें भी 12-1 बजे तक ना ये क्लियर हो गया था कि वी आर जस्ट वेटिंग फॉर ऑफिशियल कंफर्मेशन बट प्रॉब्ली ये ना मुझे भी वो दिन याद आ रहा है. एंड देन वो खबर आई फिर अगले दिन हमने जल घुमन से मेरी भी बात हुई और सबसे बात हुई फिर ये मतलब पूरे इसमें आई रिमेम्बर इट. जनरल घुमन आशु को बहुत प्यार करते थे. आशु यूज्ड टू टॉक वेरी हाई अबाउट हिम एंड सो रात को ही थोड़ा थोड़ा हमें भी लगने लगा था सर. बट हम लोग यहाँ पे अपने घर पे बैठे हुए थे सब, मैं फैमिली वाइफ बच्चे, हम लोग यहाँ पे ट्विटर पे फॉलो कर रहे थे और पल्लवी अपने फौजी अकोमोडेशन में थी बिटिया के साथ एंड वो वहां पे कर रही थी. बट शी एंश्योर्ड कि भैया जी को कुछ ना पता लगे तो वो बार बार पूछ के फोन करके पूछ लेती थी कि भैया जी परेशान तो नहीं हो रहे हैं क्योंकि उनको पता था कि क्या है. सो दैट इज द काइंड ऑफ द लेडी हैज एक्चुअली द करेज.
तो वो पूरी रात वो भी जगी हुई थी, हम भी जगे हुए थे, बट दोनों एक दूसरे को ये नहीं बता रहे थे कि हमारे अंदर क्या चल रहा है, क्योंकि कुछ भी ब्लैक एंड व्हाइट में कुछ नहीं आ रहा था. एंड देन इन द मॉर्निंग समवेयर अराउंड 6:30, 6 o'clock शी कॉल्ड मी अप, सेड कि भैया जी थिंग्स आर नॉट इन आवर फेवर, सो जस्ट बी मेंटली प्रिपेयर्ड. एज ऑफ नाउ आई हैव नॉट रिसीव्ड एनी ऑफिशियल कंफर्मेशन, बट थिंग्स आर नॉट इन आवर फेवर. तो मैंने बोला, मैंने कहा बेटा मुझे बता दे और मैं तुझे लेने आ जाता हूँ. कहने की भैया जी जस्ट वेट फॉर सम टाइम, और अभी बिटिया भी अभी सोई है, पूरी रात वो भी जगी हुई थी, जस्ट वेट फॉर सम टाइम. देन आई गॉट अ कॉल अराउंड 7 की भैया जी आप आ जाइए लेने. एंड हियर आई विल लाइक टू से वन थिंग सर, मैं अपनी वाइफ के साथ लेने उसको पल्लवी को गया, तब तक वाइफ ने अपने मोबाइल पे न्यूज आने लगी थी, आशु के नाम से न्यूज आने लगी थी. मैं पल्लवी को लेके जैसे ही अपने घर की तरफ चला, पास में ही रहते थे हमारे, सो द फर्स्ट थिंग शी डिड इज शी कॉल्ड अप द वाइफ ऑफ मेजर अनुज सूद. द फर्स्ट थिंग शी डिड, और उससे पूछती है कि कैसे हो. तो उधर से आवाज आई होगी, बट आई कैन मेक आउट कि उसने पूछा होगा कि आपको तो पता है मिसेज आशुतोष की, कर्नल आशुतोष इज ऑल्सो नो मोर. तो उन्होंने कहा, उसने कहा मुझे पता है, बट अगर आशु भी होते ना तो सबसे पहले वो मुझसे यही कहते कि तू उससे बात कर. So, this is the camaraderie. This is the blood relation that army teaches, you know. And not many people know that this operation we lost another brave soldier, Major Anuj Sood, and two more boys. This was a really very, very sad, chapter in our history. So she has raised the bar for all the military wives. And of course, those who all are aspiring to be marry Fauji, she has raised the bar actually. She has become an icon for all of them, how to take up these type of difficult situation. So see, I was learned, moved to... They learned, maine dekha, I think, somewhere this, steel frame, it passes on. My wife is otherwise na bahut, unme koi bravery ka wo nahi hai. But jab main 36 RR mein tha, aur 2001 se 2003, और कई बार ऐसे मौके में था कि दोस्त दे तो आप तो मोबाइल है, ट्विटर है, इंटरनेट है, जर्नलिस्ट है, तो कुछ नहीं था, नथिंग. देयर वाज नो वे. यूनिट को अगर आपने कांटेक्ट करना है, एसटीडी बूथ से जाके आप कॉल करोगे तो यूनिट में शायद एक फोन कोई उठा ले या नहीं उठाए. तो तब भी मुझे पता है कि ये इट इज माई वाइफ एज्ड बाय अबाउट 5 years इन दैट 2 years tenure, कि हर रोज ये खबर कि यार अनंतनाग में क्या हो रहा है, अनंतनाग में क्या हो रहा है. आप जिस टाइम साउथ में थे उस टाइम साउथ हॉटबेड था सर, बहुत बहुत हॉटबेड था. आई हैव सीन वेरी वेरी क्लोज दिस थिंग, सो आई कैन अंडरस्टैंड दिस फीलिंग. एंड अगेन हैट्स ऑफ टू हर, वेरी वेरी क्रेडिबल टू फेस सच अ ट्रेजेडी, करेक्ट. ओके देन, बस सर लाइफ हैज चेंज नाउ. It has become the balance between the pride and pain. At times pride takes over, at times pain takes over. Losing a childhood friend is a big pain actually. But the way he has gone has made all of us proud. Absolutely, lifelong, generations will remember. Hai na? Finally it is it what carries us all. And aap dekho kis kahin pe bhi whenever kisi सोल्जर का क्रिमेशन होता है, यू सी द रिएक्शन ऑफ द फैमिली, द वाइफ एंड चिल्ड्रन, जिससे कि हाँ हमें गर्व है. पेन, पर्सनल लॉस, देखो उसका कोई कभी भी भरपाई नहीं हो सकती है, लेकिन जो प्राइड योर नेशन दैट गिव्स यू एंड द जनरेशंस, कमिंग जनरेशंस विल रिमेंबर, बिकॉज ये तो अभी दिस पार्ट ऑफ हिस्ट्री नाउ. एंड नाउ उसके नाम पे स्कूल है, वहां पे कितने बच्चे उस स्कूल से पढ़ेंगे, है ना. एंड वी सॉ दोस पिक्चर्स, एंड मे बी समडे पीयूष विल गो टुगेदर टू हंडवारा. इट्स माय प्रिविलेज टू टेक यू एंड पल्लवी एंड ऑल ऑफ यू. एंड हम चले के वहां, है ना, बदामी बाग में रुकेंगे और फिर हंडवारा जाएंगे, है ना. डेफिनेटली सर, डेफिनेटली सर. हां, मैं आपको, बहुत अच्छा लगेगा सर. हां, कहीं कहीं ऐसी जगह लेके जाएंगे. सो दिस हैज बीन अमेजिंग पीयूष. And,
My heart goes out to you, to Pallavi, your daughter, parents. And yesterday was his birthday, but we decided to do it one day after that. You know, कि हाँ बर्थडे में और बहुत से आप लोगों के फैमिली का एक वो होगा तो मैंने कहा एक दिन की बात करेंगे एंड तो सो मच कि वी हैव टू रिमेम्बर दिस हीरो एंड आर लिटिल कंट्रीब्यूशन दिस वेन एवर इट इज वी पुट दिस ऑन यूट्यूब आई एम श्योर लॉट ऑफ पीपल विल वॉच इट है ना एंड रिमेम्बर हिम. Really an iconic figure, commanding officer 21 RR COL Ashutosh. Jai Hind to you. Thank you so much, sir. आपसे बात करके ऐसा लगता है कि एक फैमिली मेंबर से बात कर रहा हूँ. आपके पीछे के गरुड़ को देख के ऐसा लगता है कि यस एक फैमिली है. एंड सो मच टू लर्न फ्रॉम यू, योर एनर्जी, योर ऑरा, योर पॉजिटिविटी, ट्रेमेंडस सर. एंड इट ऑलवेज गिव्स अ फीलिंग दैट आई एम टॉकिंग टू सम फैमिली मेंबर सर. Thank you, Piush. It's wonderful to connect now. And wherever he is, he must be seeing ki we are celebrating his life and talking about it. He must be very, very happy, sir. He must be very, very, very happy. Absolutely, absolutely. And I called some, you know, amazing people to join, Vijay Nair and Captain Dharamveer and all. I don't know if they have joined. I thought if they can also join in, it would have been really, really amazing. If they are there, if somebody can ping, then I'll get them on this session. But this is purely dedicated. Prajita must also be watching, sir. Prajita, I saw her for a timing. I don't know if she's there. We can get Prajita also. Okay. Prajita, if you're there, just send me a message. We will get you on this little session of ours. But nevertheless, it was lovely speaking to you, Piush. And I give my regards to your parents and to Mrs. Ashutosh. And we will mentor definitely your son. Sure, sir. Join the Brigade of the Guards. Yeah, okay. He will carry forward the legacy of the Guards unit. This is a very, very proud legacy. This is a very rich legacy. So wonderful, Piush, talking to you. And great to remember a hero on this day. And every year we will do a show for him. And he'll go bigger and bigger. And bigger and bigger. Next time we will get kids also to take part. Yeah. Sure, sir. Sure. So, thank you. Thank you so much, sir. My regards to you, sir. Jai Hind. Jai Hind, sir. Jai Hind.